आने पर दोस्तों अक्सर लोग पूछते हैं कि हमको कौन सा टेबलेट लेना चाहिए। फिर दोस्तों दो प्रकार से खांसी आती है। पहला आता है बलगम वाली खांसी, सेकंड आता है ड्राई खांसी। तो इस पे सबसे पहले आप ड्राई खांसी पे दोस्तों कौन सी मेडिसिन आप ले सकते हैं, तो पहला ले सकते हैं डेक्सोमेथोर्पेन टैबलेट या फिर इसकी आप सिरप ले सकते हैं। अब बात करते हैं बलगम वाली खांसी में। इस पे दोस्तों एम्ब्रोक्सोल या फिर ब्रोमोहेक्सिन आप मेडिसिन ले सकते हो, जो कि बलगम को पतला करके बाहर निकालने में आपकी मदद करती है। अगर दोस्तों खांसी आपको एलर्जी वाली है तो इस पे आप सिट्राजिन या फिर दोस्तों लीवोसिट्राजिन आप इस पे खा सकते हो। लेकिन याद रहे, अगर आपको खांसी 2 या 3 दिन से अधिक से आ रही है या फिर आपको इसके साथ बुखार देखने को मिल रहा है या फिर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो आप सेल्फ मेडिसिन ना लें। आप पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही आप मेडिसिन खाएं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना ना